रात में खांसी आती है और खांसी से खांसते खांसते परेशान हैं, तो कैसे घरेलू उपाय से ठीक करें, इसी के बारे में आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ। क्योंकि जिनको सोते समय खांसी आती है, तो वे खांसते खांसते काफ़ी परेशान रहते हैं और कई बार उल्टियाँ भी उनको आ जाती हैं। इसलिए आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा, जिससे आप इसके बारे में अच्छे से जान पाएँ और अपनी हेल्थ के प्रति अवेयरनेस रहें। रात में जिनको खांसी आती है, तो उनको ये घरेलू उपाय ज़रूर करना चाहिए। सोते समय 2 से 3 काली मिर्च मुँह में रखकर चूस लें और थोड़ा-सा अदरक का टुकड़ा और 3 से 4 काली मिर्च, इसका काढ़ा बनाकर पिएँ। तो इस काढ़े से खांसी ठीक होती है और काली मिर्च के चूसने से खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। तो जिनको भी रात में खांसी ज़्यादा आती है, खांसी से परेशान रहते हैं, तो उनको ये ऐसा घरेलू उपाय ज़रूर करना चाहिए, जिसके बारे में आज मैंने आपको इसके काफ़ी अच्छे से बताया है। और अगर आपको कोई भी रोग है, तो आप अपने रोगों के बारे में ज़रूर कंसल्ट कीजिए, क्योंकि मैं आपको सिर्फ योग, आयुर्वेद, नेचुरोपैथी से ट्रीटमेंट के बारे में काफ़ी अच्छे से बताता हूँ, जिसे फॉलो करके आप अपने रोगों को परमानेंट क्योर कर सकते हैं।